हेलो गाइस, ये हमारे कस्टमर है जो इंस्टाग्राम पे हमारी रील देख के और रॉयल इनफील्ड खरीद के सीधा हमारे शॉप पे आए। आइए जानते हैं इन्होंने हमारे पास कौन कौन सी एक्सेसरीज लगवाई। रॉयल इनफील्ड शोरूम से लेके गाड़ी आया, मैं नई लेके आया हूँ और मैंने इनकी रील देख के यहाँ आया हूँ। एलईडी लाइट डलवाई, ये वाला लगवाया मैंने और साइलेंसर लगवाया। आइए मैं साइलेंसर की आवाज़ सुनाता हूँ आपको।